आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आप देख सकते हैं फ्रंट लोड है, ये वॉशिंग मशीन है, फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है फ्रंट लोड। जो कि ये प्रॉब्लम आ रहा है ना, देखिए कैसे वाइब्रेशन हो रहा है और एक जगह से दूसरी जगह तक ये फिसल रहा है। क्योंकि वॉशरूम में जहाँ भी ये वॉशिंग मशीन रखा जाता है वहाँ पर क्या होता है कि इसी तरह से टाइल्स लगे होते हैं, तो टाइल्स में ये हार्म का फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है। अगर इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप इसे कैसे फिक्स कर सकते हैं, तो चलिए उसे हम देख लेते हैं और सीख लेते हैं किस तरह से फिक्स कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए हमने इसे फिक्स कर दिया है। अब देखिए बिल्कुल एकदम स्मूथ चल रहा है, बिल्कुल भी ना तो वाइब्रेशन है ना तो एक जगह से दूसरी जगह पर ये खिसक रहा है। तो इसमें क्या होता है कि ऐसे जितने भी वॉशिंग मशीन आते हैं ना, सबके अंदर ये थर्माकोल होता है। जो मैं नीचे इसके नीचे बॉटम में देखिए स्पिन पर चल रहा है, लेकिन बिल्कुल भी नहीं खिसक रहा है, ना कोई भी साउंड है इसमें से। तो नीचे थर्माकोल जो है ना, उसको हम लगा देते हैं क्योंकि कंपनी वाले ऐसे ही लगा करके देते हैं। तो इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है कि इस मशीन का वज़न है ना, वेट कम है, जो कि नीचे बैठ नहीं पा रहा है अच्छे से। और इसका जो वॉश ड्रम है, इसका ड्रम थोड़ा भारी पड़ रहा है। इसकी वजह से ये एक जगह से दूसरी जगह पर खिसक रहा था। तो ये थर्माकोल है ना, इसको फेंकना नहीं चाहिए, नहीं तो अगर आप फेंक देते हैं तो मार्केट से आपको ख़रीद के लाना पड़ेगा इसके नीचे बॉटम में रखने के लिए। तो सिंपल सा तरीका होता है, अगर आपका वॉशिंग मशीन इस तरह से अगर वाइब्रेशन कर रहा है और एक जगह से दूसरी जगह तक फिसल रहा है, टाइल्स पे रखा हुआ है, तो आप थर्माकोल को जो कंपनी के तरफ से आता है इसके बॉक्स में, उसे नीचे की तरफ लगा देना चाहिए। अब लगाने के बाद देखिए कितना स्मूथ चल रहा है, बिल्कुल भी इसमें से कोई भी वाइब्रेशन नहीं है। जो स्पिन का जो साउंड है वही साउंड आ रहा है और कोई भी साउंड नहीं है इसका। जो पहले खटखट खट करके साउंड आता था और एक जगह से दूसरी जगह में खिसक रहा था, वो अभी बिल्कुल भी नहीं खिसक रहा है यहाँ से। तो इसी तरह से वॉशिंग मशीन को आप फिक्स कर सकते हैं अगर इस तरह से वो वाइब्रेशन हो रहा है तो। और इसके बारे में और भी जानकारी के लिए आप मुझे कमेंट में पूछेंगे तो इसका रिपेयरिंग और किस तरह से काम करता है और इसमें कौन से फॉल्ट आते हैं, इसका जो स्पिन मोटर होता है छोटा सा, वो अगर प्रॉब्लम आता है, उसमें फॉल्टी होता है तो उसे कैसे सॉल्व करते हैं, और इसका पीसीबी जो होता है उसे कैसे कोई भी फॉल्ट होता है कैसे फाइंड आउट करते हैं, एरर आता है तो कैसे फॉल्ट को फाइंड आउट करते हैं, उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, कोई अलग वीडियो में। वैसे मैं वॉशिंग मशीन के बारे में ज़्यादा नहीं वीडियो बनाता हूँ, लेकिन अब मैं एक एक करके वॉशिंग मशीन के ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। तो आप देख सकते हैं कितना स्मूथ चल रहा है, बस इतना सा प्रॉब्लम था इसमें, इस तरह से फिक्स। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसे यूजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था, अगली वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं नया टॉपिक।